देखे मेरे भाई, जो पानी वाला जहाज होता है जो एक जगह से दूसरी जगह सामान लेके जाता है, कितना बड़ा होता है। आप इस वीडियो से अंदाजा लगा सकते हैं। ये जो बड़ा ट्रक होता है रोड के ऊपर चलता है, उसके अंदर से कितनी आसानी के साथ यू टर्न ले सकता है मेरे भाई। आप ये पहले वीडियो देखिए, अगर वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करें मेरे भाई। जो पानी वाला जहाज होता है एक जगह से दूसरी जगह सामान लेके जाता है, कितना बड़ा होता है। देखने को तो वो छोटा सा लगता है मेरे भाई, पर ऐसा नहीं होता। देखिए इसके ऊपर कितने ट्रक लोड होंगे और कितने बड़े बड़े हैं मेरे भाई। तो उसके अंदर से भाई कितनी आसानी के साथ ये यू टर्न ले लेते हैं। सबसे पहले ये वीडियो देखिए, अगर वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करें मेरे भाई। सबसे पहले ये वीडियो देखें।